This is Manju, who lost his legs in an accident when he was a puppy. Meet Lucky, who's paralyzed, but even then, he's the most sweetest and happiest dog ever. Here's Boxer, a young pug that was abandoned in the streets. This is Sarvoham Animal Foundation, a non-profit charity for stray dogs in Bangalore, where we visited to donate my life's first YouTube sponsorship and meet these voiceless angels. This is a very special fundraiser video dedicated to you all, the viewers, for supporting this small channel, which led to my first sponsorship. So, dil se thank you. We spent some quality time with the dogs present there and also took a small interview of one of the members of the foundation. Timestamps are given in the video, feel free to browse. And if you ever loved a dog, then please share this video and subscribe to this channel because many more interesting projects are on the way. Here's a small clip in my room when I just received the sponsorship news. I just received my life's first ever sponsorship offer. I thought ki the first video sponsorship shall be donated to a charity. So is it Sarvoham Animal Foundation? Yes, yes, sir. Is that something that can be done? Yes, sir. So, Sarvoham is located in JP Nagar, Bangalore. All details are given in the description box below. As I reached there, I was so excited to meet the dogs in person. Meet Prem, a veterinary doctor, passionate dog lover and member of Sarvoham who was kind enough to welcome us in and show us around. I also took his interview in the end, so stay tuned for that. My three friends from Bangalore joined me on that special day, so shout out to Samriddhi, Samvab and Janvi for tagging along. Thanks guys for the support. Hi. Hi. Hello. Hi. Samriddhi is overwhelmed. जिसमें फाइव स्टार हो गया, टाइगर है, डोडो है, वो भी है इनमें से, तो अभी एडॉप्शन के लिए है, तो एडॉप्शन अडॉप्ट कर सकते हो आप इनका। अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है इनको, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको क्या हुआ था? अभी इसको फुल्ली रिकवर्ड है और ऊपर से इसका एक्सीडेंट हुआ था। एक्सीडेंट हुआ? ये इम्पोर्टेड किया हुआ। ये तो जम्पर है? ये जम्पर है, ये छोटी है, ये प्रिंस है। प्रिंस? अच्छा, ये ट्रीटमेंट एरिया इधर। हाँ हाँ, ये तो है सबसे स्वीटेस्ट लकी। Newly rescued and injured dogs are kept in this treatment area, where they treat them after taking blood samples and full body analysis. After treatment, they are available for adoption or they stay in Sarvoham permanently. Based on their health and friendliness, they separate the dogs and keep them in different areas like puppy area, old age area, paralyzed area, etc. Prem told us about Manju, who met with an accident when he was a puppy, resulting in a spine injury that left him paralyzed forever. They have to bandage his legs regularly, otherwise he gets bruises and cuts while crawling. He is Boxer, who was abandoned in the streets of Bangalore in a very critical condition. He also had anorexia and was not eating properly until they brought him, and now he is recovering and getting better. This dog is undergoing treatment as he has a tumor on his head. The one near him had canine distemper disease, which is a deadly virus for dogs. He is undergoing treatment for the last 7 months. This puppy had a brutal accident and for 3 days he was discarded near the road and no one came to save him. Prem mentioned that when they found him, he was in such a terrible condition that they thought of euthanizing him. But since he was a puppy, they took their chances of treating him and now he's almost recovered. It's quite shocking that for 3 days he was dying on the road and no one came to rescue him. Where is humanity headed? वो रेस्ट कर रहा है। वो रेस्ट बच्चा जैसे, मतलब हिज आईज इसका पूरा, मतलब कोई इसको रेस्क्यू नहीं किया है। बहुत ही बुरा लगता है। ये भी एकदम पपी जैसा ही लग रहा है। इसका एक्सीडेंट हुआ था। तो एक क्वेश्चन ये था, जैसे कि ये सब लोग का ट्रीटमेंट चल रहा है, राइट? तो आपने जैसे कि बताया कि बहुत लोगों का एक्सीडेंट होता है, कोई ऐसे ही छोड़ के चले जाते हैं, कोई रास्ते में मिलता है, तो वो सब देख के आप लोगों का मतलब मेंटली ये कैसे मतलब एक इफेक्ट करते के लिए, मतलब लड़ाई की है या फिर प्यार दोस्त के प्यार करते हैं? हाँ, तो मतलब जब से उनको देखा है तब से ऐसा लगता है कि हाँ ये अपने में से ही है। इसके लिए तो मेंटल स्ट्रेंथ भी बहुत चाहिए। हाँ, ना मेंटल स्ट्रेंथ होती है एवरीडे। कोई अगर नया पर्सन अगर इसको देखेगा तो वो नहीं देख पाएगा। हाँ हाँ। हियर आर सम फन मोमेंट्स स्पेंट इन सर्वोहम। क्या नाम था?
किस कर देगा, किस कर देगा वो? फाइव स्टार, फाइव स्टार, यू आर फाइव स्टार। ओह माय, ओह हैंडशेक दे रहा है, हैंडशेक। I want to kiss Shola. लक्की खाने से हटी नहीं रही। हेलो हेलो, क्या नाम है बताओ? हेलो Helping the voiceless is always a divine work. So if you want, please donate to Sarvoham, which will save more stray dogs and provide them shelter and food. This is not a sponsored video. I am doing it from my own. Thank you to my small community who supported my channel and helped me reach 1000 subscribers. My dream is to do more fundraisers when I have a bigger audience. So do support me by sharing and subscribing. Here's a small interview I did with Prem. और मतलब struggles की बात करें, जैसे कि financial struggles कुछ होता है? Dogs थे paralyzed, वो बहुत ज़्यादा थे। तो इसके लिए हमने सोचा कि हम paralyzed area बना सकते हैं। इसके लिए फंड चाहिए होता है। पर फंड नहीं था कि हम वो बना सकें। फंड के लिए बात की चीजें, हमारे पास धीरे धीरे थोड़ा फंड आया। जब फंड हमारे पास इनक हुआ, उसके बाद में हमने पैरालाइज एरिया इनका, जैसे कि आप 140 डॉग्स इधर के अवेलेबल, तो ऑब्वियसली इन लोगों का खाना का खर्चा है, ट्रीटमेंट का खर्चा है, रहने का खर्चा है। ये एक ऐसा चीज है जो रेगुलर है, अभी खत्म नहीं होगा, बिकॉज हमेशा तीन टाइम इन लोगों को तो खिलाना ही है। तो कभी ऐसा हुआ कि फंड्स अवेलेबल नहीं और इनका खाने का रेशन का मतलब खत्म हो रहा है, कम हो रहा है, ऐसा कोई स्ट्रगल हुआ? और ऐसा होने के बाद आप लोगों ने कैसे डील किया उसके साथ? अगर कोई मतलब डोनेशन नहीं आ रहा है तो क्या करते हैं? नहीं, वो इनके लिए फूड नहीं है, तो हम अपने हिसाब से अपने पास से वो लेट्स से सर्वोहम को 10,000 का डोनेशन, मैं जस्ट एग्जांपल ले रहा हूं, मतलब मैं परसेंटेज वाइज बोल रहा हूं, 100% में कितना परसेंटेज खाने में जाएगा, कितना परसेंटेज ट्रीटमेंट में जाएगा, कितना परसेंटेज लेट्स से इसको एक्सपेंशन में जाएगा, तो वो स्प्लिट कैसे होता है? में चला जाता है, डेली मेडिसिन ये सब में मंथली, वीकली मेडिसिन आती है यहाँ पे, तो उनका लग जाता है। लाइट के जैसे हमारे पास जितने भी इंस्ट्रूमेंट है ना, वो सारे अवेलेबल हैं, एक्सरे मशीन वगैरह, अच्छा, और बायोकेमिस्ट्री मशीन, सीबीसी मशीन, ये सब अवेलेबल है, और एनेस्थेसिया मशीन, सारे जितना भी तो प्रेम भैया, ये सब कुछ मैनेज करने में सबसे बड़ा स्ट्रगल क्या है? ऐसा नहीं कि 20-30 डॉग्स से बहुत ज्यादा डॉग्स, 140 डॉग्स, इनमें फाइट्स भी होता है, इनका मतलब हैंडल करना बहुत मुश्किल होता है, मेडिसिन लगाना, सब ट्रीटमेंट करने के लिए बहुत मुश्किल का सामना करना। एक मेरा क्वेश्चन ये था, कोई क्राइटेरिया है कि इतना मिनिमम डोनेट करना है और इतना मैक्सिमम? मैक्सिमम को तो आई थिंक जितना दे सको उतना, मिनिमम का कोई क्राइटेरिया है कि मिनिमम इतना डोनेट करना ही पड़ेगा? मिनिमम कोई क्राइटेरिया नहीं, आप व्यूअर्स हु इज वाचिंग, इवन लेट्स से इवन ट्रिवियल अमाउंट लाइक 50 rupees, 100 rupees, वो सब भी बहुत हेल्पफुल होगा, जितना भी इनफ है। मेरा क्या है, मेरा फर्स्ट, ये YouTube का फर्स्ट स्पॉन्सरशिप मुझे मिला है, तो एक बहुत बड़ा एक स्पेशल मोमेंट है मेरे लिए। तो मुझे डॉग्स बहुत ही ज्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा अमाउंट उतना बड़ा तो नहीं है, बट जितना है मेरा फर्स्ट इनकम, एक होता है ना फर्स्ट इनकम हमेशा स्पेशल होता है, तो ये मैं इन डॉग्स के लिए मैं करना चाहता हूँ। यस, एनीवन हु इज वाचिंग, QR कोड आपको मिल जाएगा कहीं पे, प्लीज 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 डोनेट इन एनी शेप ऑफ फॉर्म, आप लोग जितना भी, इवन 10 rupees, 100 rupees, 50 rupees, 1000, व्हाटएवर, इतना भी आपके हिसाब से, सैलरीड एम्प्लॉयड होने से आपको टैक्स 80G का बेनिफिट भी मिलेगा। एंड थैंक यू भैया, हम लोगों को होस्ट करने के लिए बहुत मजा आया, बहुत अच्छा लगा ये देख के। आप लोग एक्चुअली बहुत जेन्युइन एक अच्छा काम कर रहे हो, इट्स लाइक गॉड्स वर्क कहते हैं ना, हेल्पिंग द वॉइसलेस, ये सबसे बड़ा एक अच्छा काम होता है। उतना ज्यादा तो है नहीं, बट मेरा लाइफ का फर्स्ट यूट्यूब स्पॉन्सरशिप है, आई एम श्योर ये अच्छे से यूज होगा इन लोगों के लिए, अच्छे से यूज होगा। बट मैं चाहता हूँ ये वीडियो में मतलब जितने व्यूअर्स हैं उन लोगों से अगर 10-50 rupees भी हुआ ना, और 1000 लोगों ने भी किया ना, तब भी तो एक बड़ा अमाउंट होता है। इवन 10 rupees का कंट्रीब्यूशन भी है ना, बूंद बूंद से सागर बनता है जो कहते हैं, ये मेरे तरफ से एक मेरा कंट्रीब्यूशन, तो बहुत अच्छा। जो भी सर्वम की टीम है उसकी सब की तरफ से थैंक यू, एंड जो भी देख रहे हैं सब, जो भी आपसे मतलब बनता है उस हिसाब से आप डोनेशन, ये QR कोड के चैनल को सब्सक्राइब ड्रिल भी हो गया। और मैं, मेरा एक है, अभी मेरा जस्ट 1000 हुआ है, आगे जाके 10,000 होगा, 50,000 होगा, मुझे फिर से वापस आना एक बड़ा अमाउंट के साथ, तो और एक बड़ा फंडरेजर करना है। तो एनीवन हु इज वाचिंग, अगर आप लोग सपोर्ट करना चाहते हो, द इजीएस्ट वे टू डू इज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, दैट्स ऑल। सो या, बाय।
can't believe, you know, the journey, the vision that I had with this YouTube channel, it has come to this stage, even though it's just the beginning, because my goal is to influence 1 million of you, 1 million freelancers, 1 million youth from my country or anyone around the world, and give them a platform to showcase their skill and to monetize their skill online. That is the vision of my channel, and on top of that, I want to do some positive things along the way. So if you want to support me, the easiest way to do is just subscribing and liking and sharing. That's all.